एक बार भीम और उसकी बहन कोई खोज कर रहे थे और तभी भीम को एक साड़ी के टुकड़े दिखाई देता है और वह सोचता है ये तो मेरी माँ की साड़ी है। तभी भीम उस साड़ी को देखने के लिए दौड़ा हुआ जाता है और बाद में वहाँ पर एक कुत्ता उस साड़ी को फाड़ रहा होता है और तभी भीम और उसके बीच लड़ाई हो जाती है और तभी वे दोनों खींच रहे होते हैं। तभी साड़ी के दो टुकड़े हो जाते हैं। तभी कुत्ता भीम की बहन के पास चला जाता है और तभी भीम की माँ आ जाती है और भीम की माँ ये सब देखती है तो फिर भीम पर गुस्सा करती है, लेकिन भीम धीरे से कुत्ते पर एक इशारा करता है लेकिन कुत्ता मना कर देता है और बाद में भीम की माँ उनके लिए एक स्कार्फ बना देती है। अगर आप इंडिया से हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब